हेलो किड्स, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। आज हम सीखेंगे ए फॉर एरोप्लेन, बी फॉर बनाना। तो चलिए सबसे पहले कलर्स के नाम जानते हैं। पहले है अपने पास ब्लू कलर, सबसे पहले है ब्लू कलर। उसके बाद है ग्रीन कलर। कौन सा कलर किड्स? ग्रीन कलर। उसके बाद है रेड कलर। कौन सा कलर किड्स? रेड कलर। उसके बाद ब्लैक कलर। उसके बाद है किड्स येलो कलर। एंड सबसे लास्ट में है अपने पास ब्राउन कलर। ओके किड्स, तो चलिए ड्राइंग स्टार्ट करते हैं। आज हम सीखेंगे ए फॉर एरोप्लेन। सबसे पहले क्या है किड्स? लेटर ए फॉर एरोप्लेन। ओके किड्स, ए फॉर एरोप्लेन। ए B for banana. B for banana. B for banana. C for camel. C for camel. C क्या है किड्स? सी। डी फॉर डॉल। डी फॉर डॉल। ई फॉर एलिफेंट। ई फॉर एलिफेंट। E for elephant. F for flower. F for flower. G for grapes. G for grapes. G for grapes. H for horse. H for horse. I for ink pot. I for ink pot. J for joker. J for joker. चलिए किड्स एक बार रिपीट कर लेते हैं। A B C D E F G H I J। तो मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। बाय।